उत्तर प्रदेश के संभल में आज भी बुलडोजर एक्शन देखने को मिला, जहां पर 2 मकानों को तोड़ा गया है और तीसरे मकान को तोड़ने पर फिलहाल रोक लगी है। उत्तर प्रदेश के संभल में ये कार्रवाई देखने को मिली। एनक्रोचमेंट को हटाया गया और अवैध कब्जों को लेकर, अवैध मकानों को लेकर बुलडोजर कार्रवाई की जा रही है। 2 मकानों को तोड़ दिया गया है, उनका जो एनक्रोच्ड एरिया था उसको तोड़ दिया गया। तीसरे पर फिलहाल के लिए स्टे है। यहां पर जमीन पर कब्जा किया गया था, जिसके बाद ये मकान बनाए गए और यहीं पर बुलडोजर कार्रवाई संभल में देखने को मिली है।